આદરણીય વડાપ્રધાન શ્રી નરેન્દ્રભાઈ મોદી સાહેબના નેતૃત્વમાં આજે દેશભરમાં સુડતાલીસ સ્થાનો પર રોજગાર મેળાનું આયોજન થયું છે આ રોજગાર મેળાના માધ્યમથી પચાસ હજાર કરતાં પણ વધારે નવ યુવાનોને નિયુક્ત પત્ર આપવાનું આજે બન્યું છે આજે વડાપ્રધાન શ્રી નરેન્દ્રભાઈ વર્ચ્યુઅલ જોડાઈને આ યુવાઓને અભિનંદન શુભેચ્છાઓ પાઠવી છે આ સોળમો રોજગાર મેળો છે આ રોજગાર મેળામાં આ આ રાજકોટ રોજગાર મેળામાં આજે રાજકોટ આવવાનું થયું છે અને પિંચ્યાસી કરતા પણ વધારે યુવાઓને નિયુક્ત પત્ર આપ્યો છે ત્યારે આ નિયુક્ત પત્ર જેમને મળ્યો છે તેવા સૌ યુવાનોને હું ખૂબ ખૂબ શુભકામનાઓ પાઠવું છું તેમના માતા પિતાને પણ અભિનંદન આપું છું અને આ કાર્યક્રમમાં મારી સાથે ઉપસ્થિત અમારા રાજકોટના મેયરશ્રી નૈનાબેન અમારા રાજ્યસભાના સાંસદ રામભાઈ મોકરિયા અમારા ધારાસભ્ય દર્શિતાબેન ધારાસભ્ય રમેશભાઈ અને ભારતીય જનતા પાર્ટીના પ્રમુખ શ્રી ડોક્ટર માધવભાઈ પણ ઉપસ્થિત હતા હું બધા જ નવનિયુક્ત જેમને આજે निमणूक पत्र मिला है बधा ने खूब खूब शुभकामनाओं पाठवु छू नीलम मेरा नाम नीलम है राजस्थान चलू किसी की रहने वाली हूँ मेरा टेक्नीशियन डिपार्टमेंट में सिलेक्शन हुआ है टेक्नीशियन फर्स्ट फ्रेंड ये जॉब मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी मैंने बहुत प्रोसेस बहुत जल्दी पूरा हुआ बहुत कम टाइम में मुझे ये जॉब मिली जिसके लिए मैं अपनी सिचुएशन से बहुत ज्यादा उत्तर उतनी की उम्मीदें लगा रखी हैं इसके लिए मैं माननीय नरेंद्र मोदी जी सर को बहुत धन्यवाद देना चाहूंगी जो उन्होंने मुझे इस नियुक्ति पद पत्र सेलेक्ट किया थैंक यू हरियाणा से हूँ तो मुझे मैं मोदी सरकार और केंद्र सरकार का बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहूँगी अभी मैं एस बी बैंक में हूँ क्लैरिकल पोस्ट में और मेरा ड्रीम जॉब यूपीएससी है और ऐसे ही मैं आगे प्रयास करती रहूँगी और सबको तो प्रोत्साहित तो करना चाहूँगी कि वो लोग प्रयास करें हाँ मेरा ड्रीम सार्थक हुआ क्योंकि मुझे सरकारी जॉब मिली तो आप लोग भी लग सकते हैं मैं एस बी आई में एस क्लैरिकल हूँ कि कभी भी वक मत करिए अपनी लाइफ में बहुत सारे मौके ऐसे आते हैं जब हमें लगता है कि हमें छोड़ देना चाहिए चीजें लेकिन अल्टीमेटली अगर आप उन चीजों को नहीं छोड़ेंगे तो आपको लाइफ में सक्सेस जरूर मिलेगी मेरा नाम जी कृष्ण शर्मा मैं इसमें केंद्र सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा कि प्रधानमंत्री जी जो हमारे बहुत देश के लिए कर्म काम कर रहे हैं पिछले तो दस वर्षों से और तो इसमें प्रधानमंत्री जी का मेरे परिवार को इतना योगदान देने के लिए मैं प्रधानमंत्री जी को बहुत ज्यादा धन्यवाद देना चाहूँगा देखो तो टेक्नीशियन ग्रेड हर इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में नियुक्ति प्रदान की जा रही है मेरा ड्रीम आगे भविष्य में देश की सेवा करना है और आगे आगे और आई एस आई पी सेवा में जाने का है शांत समाचार फेसबुक पेज ने लाइक करो वीडियो शेयर करो और विगतवार समाचार माटे शांत समाचार डॉट नेट विजिट करो